basically, we are organizing a cricket league, as you all know. So this is the first season which is related to women empowerment. So Sinistar Cricket League, we have 6 teams. Each team would have 9 players. And we are really looking forward to a fun-filled, very energetic cricket on the ground. So in the days to come, I'm sure you all will witness a lovely game which will be like fun-filled, entertaining. So that's how it is. Ma'am, what do you want to say about? Yeah, like he said, you know, it's a super fun concept. There's a lot of fun, there's sports involved. And cricket, as we know, India, mein, as a nation, we all love cricket. Abhi aap logo ko teams full of women dekhne ko milega. It's a great step towards women's empowerment. And I am super excited because mostly we shoot kar rahe hote hai, to shoot se, it's like a nice break. Jahan pe obviously, we'll be burning calories because we're going to be super active and playing the games. But there's also going to be a lot of fun. And so many women together, so आप लोग सोच ही सकते हो इतनी सारी लड़कियाँ जब एक छत के नीचे आ जाएगी तो मस्ती catfights whatever, a lot of drama, a lot of fun, all of that is going to happen. So I am honestly looking forward to a great season, a great first season. काफी सारी टीम नजर आ रही है, दिल्ली हो, बैंगलोर, आप कौन सी टीम में खेले हो? मैं I think I've yet not been told. I need to know which team am I playing. Well, we have to wait for that moment. Shortly things will be revealed. They'll be announcing. मुझे honestly नहीं पता, for me it's a surprise. I think they're going to be announcing the teams very soon. मुझे भी नहीं पता. अब बस आपको पता है, बोल नहीं रहे हो. What kind of preparation you have done? Well, हमारी practices अभी शुरू होंगी, so obviously all of us, once we get to know, once I know which team, मैं कौन सी team से belong करती हूँ, मेरे teammates कौन है, we'll try and have a chat, figure out किसकी क्या strengths है, and then, see basic cricket we all know, but then we have to obviously do our practice matches. You know, it's not that हम हर रोज cricket खेलते हैं, so a little brush up on the skill, but overall just to have fun, that's the whole idea. I am super excited because after a very long time I'm getting a platform to play back, because I don't know आप कितने लोगों को ये पता है, but Commonwealth Games जो दिल्ली में हुआ था 2010 में, उसमें मैं Indian team की youngest captain थी. तो उसके बाद मुझे professionally अब खेलने का मौका मिल रहा है, तो मैं तो बहुत excited हूँ. कितनी प्रिपरेशन इस लीग के लिए आपने कुछ की है, एनी प्रिपरेशन? वेल, बिकॉज ऑफ द रेन्स वी अनफॉर्चुनेटली कुंट प्रैक्टिस, बट आई एम लुकिंग फॉरवर्ड कि आई थिंक अक्टूबर मिड में हमारा प्रैक्टिस सेशंस है, सो आई एम लुकिंग फॉरवर्ड फॉर बीइंग, आई मीन आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू बी ऑन द कोर्ट एंड प्ले एंड प्रैक्टिस विद ऑल द टीम मेंबर्स. इसके अलावा कोई आने वाले समय में आपकी कोई अपकमिंग प्रोजेक्ट्स? Yes, my Telugu film is about to get released. I have recently been on board with Nikon as their brand ambassador for wildlife photography. And so, what about television comeback? वहाँ पे comeback? Television last 51 किया था मैंने दिया और बाती हम के बाद, and उसके बाद एक और band बाजा बंद दरवाज़ा में I had a special appearance. I'm looking forward for a very strong character. Which जिससे जिसकी मतलब जिसको करके मुझे एक्साइटमेंट हो, सो आई कीप गिविंग ऑडिशंस, लेट्स सी कहाँ क्या क्रैक होता है. यार बहुत ही इंटरेस्टिंग लीग है, और आपको तो पता ही है कि हिंदुस्तान में दो ही चीज़ें बड़ी फेमस है, एक सिनेमा और दूसरा क्रिकेट, और लड़कियां जो हैं वो बाकायदा बल्ला उठा लिया है बेलन छोड़ करके. तो बहुत खूबसूरत महिलाएं मोहतरमाएं जो हैं वो क्रिकेट खेलती हुई नजर आ जाएंगी, गॉसिप करती हुई, कैट फाइट्स करती हुई, और पता नहीं ना जाने क्या क्या. तो एंटरटेनमेंट होने वाला है बहुत कड़क, वो मिलेगा. और मजे की बात, नारद मुनि तो चाहिए ना निकालने के लिए. पर अगर आपको मौका मिला कोई टीम को सपोर्ट करना, कोई प्लेयर को सपोर्ट करना, ऑफ कोर्स बोलने का, क्योंकि सब अपना टाइम निकाल करके और स्पोर्ट्स खेलने आ रही हैं, मजा करने आ रही हैं, तो सपोर्ट तो सभी को है, और सपोर्ट सबसे ज्यादा जो है वो क्रिकेट को है, वो खेल को है, तो बड़ा मजा आने वाला है, और वी आर लुकिंग फॉरवर्ड टू इट. और ये छोटी सी आपकी मेरी बातचीत के बाद में जो है अंदर शुरू करेंगे मस्ती. वेरी वेरी एक्साइटेड, क्योंकि मैं ये मानती हूँ कि लोगों को ये मिसकंसेप्शन है कि लड़की अच्छा क्रिकेट नहीं खेल सकती, तो आई थिंक ये इससे बेहतर इवेंट नहीं होगा ये प्रूफ करने का कि हम भी बहुत आला दर्जे का क्रिकेट खेल सकते हैं. खास करके लोगों को लगता है खूबसूरत लड़की अच्छा क्रिकेट नहीं खेल सकती,
तो ये बात गलत है और इंशाल्लाह ये चीज़ हम जल्दी प्रूव कर देंगे. सी राइट नाउ फिजिकली तो आई एम समवन हु डजंट लीव हर वर्कआउट, खास करके घर पर आई कीप ऑन डूइंग माय प्लैंक्स लंजेस, ये सारी चीज़ें चलती है. बट यार मेंटली काफ़ी हद तक आई एम, मैं क्रिकेट देखना और ज़्यादा दिलचस्पी से चालू की हूँ और आई रियली फील के आई एम गोना डू गुड होपफुली. कुछ स्ट्रैटेजीज की किस तरीके से यू नो अलग अलग किस्म के शॉट्स मारते हैं, तो मैं विमेन का ही नहीं, मैं हमारे कैप्टन को भी काफ़ी फॉलो कर रही हूँ आजकल, विराट कोहली को. सो लेट्स सी हाउ इट गोज. भाई मैं तो एक्साइटेड हूँ जिगर बाबू के लिए, ये इन्होंने ये लॉन्च कर रहे हैं सिने स्टार क्रिकेट लीग, तो आई एम वेरी मच एक्साइटेड. ये अपने जीवन में इस तरह का पहला कॉन्सेप्ट लाए हैं और इस तरह का कॉन्सेप्ट ये अपने आप पहली बार कर रहे हैं, तो आई एम वेरी मच एक्साइटेड और मेरी बहुत सारी शुभकामनाएं हैं और इसीलिए मैं यहाँ आया हूँ. और इट विल बी वेरी इंटरेस्टिंग, क्रिकेट तो हमेशा इंटरेस्टिंग होती ही है. एक तो ये वुमेंस क्रिकेट लीग है और हम सब आवाज़ तो और ये वुमेंस क्रिकेट लीग है और हम सब औरतें इस गेम में खेलेंगे और वही इसका मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा बड़ा पॉइंट है. सी मुझे तो सबसे पहले सचिन तेंदुलकर बहुत पसंद है. मुझे याद है कि जब हम स्कूल में थे और एग्ज़ाम चलती थी तो तब भी हम चुप चुप के वो क्रिकेट देखते थे. सो आज भी मुझे सचिन तेंदुलकर ही पसंद है. वैसे देखा जाए तो स्ट्रेट ही पसंद है, लेकिन लेट्स सी अभी प्रैक्टिस करेंगे तो पता चलेगा कि अभी क्या क्या निकल के आ रहा है हमारे अंदर से. या थैंक यू सो मच. आई एम सुपर एक्साइटेड बिकॉज दिस इज समथिंग दैट आई हैव नॉट डन बिफोर टू बी ऑनेस्ट. रियल लाइफ में तो करते हैं बट रियल लाइफ में आज तक नहीं किया है. सो आई एम वेरी एक्साइटेड बिकॉज ये कुछ आउट ऑफ द बॉक्स होने वाला है स्पेशली मेरे लिए. हम लोगों में कॉम्पिटिटिवनेस होना बहुत ज़रूरी है, हेल्दी कॉम्पिटिशन होना ज़रूरी है, बट इसका ये मतलब नहीं कि मैं अपनी दोस्ती आज स्टेक कर दूंगी यार, दैट्स नॉट पॉसिबल. बट आई थिंक डिफरेंट टीम्स रहेंगी तो डेफिनेटली कॉम्पिटिशन होगा, हेल्थी कॉम्पिटिशन होगा, कुछ बायसनेस नहीं होगी. बट या आई डोंट थिंक हमारी वो चीज़ प्रोफेशनलिज्म पर्सनल लाइफ पे अफेक्ट नहीं होगी फॉर श्योर. जी सॉरी कौन सी पोजीशन पे मुझे ये वेल ये तो बड़े टेक्निकल टर्म्स हो गए मेरे लिए बिकॉज रियल लाइफ में हम नंबर 3-4 तो यूज़ नहीं करते. बट आई कैन डेफिनेटली से दैट आई एम अ गुड बैटर देन अ बॉलर. आई डू प्ले क्रिकेट अ लॉट एंड आई एंजॉय बैटिंग एंड ऑल्सो फील्डिंग इज ऑल्सो माई थिंग. आई लव रनिंग योर एंड देयर कैचिंग द बॉल एंड ऑल ऑफ दैट. सो आई थिंक आई एम गोना टेक इट एज अ स्ट्राइड एंड लाइक आई एम जस्ट गोना हैव फन, दैट्स ऑल आई नो फॉर श्योर. यस आई एम डूइंग अ वेब शो फॉर MX, इट्स कॉल्ड एज रूहानियत. दो सीजन आर ऑलरेडी आउट, गाइज गो वॉच इट. द शो इज अमेजिंग, इट हैज़ लाइक अ लव ट्राइंगल स्टोरी. सीजन 3 अभी आने वाला है, इट्स गोन बी आउट आई थिंक इन नेक्स्ट 10 days. काफ़ी थ्रिलर है एंड या द सीजन इज प्रीटी नाइस, सो गो वॉच इट, दैट्स अबाउट इट. थैंक यू. पंकज भाई कहीं ऐसा तो नहीं बिजली चली गई? अरे अरे कोई दिख क्यों नहीं रहा? अच्छा ये लाइट मुझे लगता है किसके लिए लगाई गई है. कौन है कौन है किसके लिए? मुझे लगता है फोन. अरे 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 जोरदार ताली हमारे प्रोड्यूसर साहब के लिए, जिगर शाह के लिए जोरदार तालियां. बताओ सर आपके लिए लाइट लगा दी गई है. मैं चीख चीख चिल्ला चिल्ला के कह रहा हूँ कि मेरे लाइट लगाओ. देखो अब ऐसा लग रहा है संजरी वंशाली का सेट. वाओ वो बात सच हो गई अनिल सर कि वो कहते हैं ना क्या कपी अपनी ना मार देना, क्योंकि ऐसे बहुत खूंखार लोग घूम रहे हैं. दूसरी बार शो स्टार्ट किया वो भी लाइव, कमाल है कि नहीं भैया? मुझे ऐसा लगता है इतना देरा फोन लगा के लोगों को बुलाना पड़ेगा यार. ऐसा होता नहीं महाराष्ट्र में, अमूमन बिजली जाती नहीं. क्यों सर जाती है क्या आपके एरिया में? हेलो बिजली गई है भैया, बिजली कब आएगी? अरे बिजली आ गई, ओहो बिजली आ गई, क्या एंट्री है सर. तुम डिस्टर्ब खुद हो जाओ, तुम डिस्टर्ब हो जाओ. लाइट एंट्री लेट कर, एंट्री लेट कर. इसको बढ़िया डायरेक्टर बना फिर रहा है. एक मिनट इधर इधर कम हियर, यू कम हियर. नो नो यू कम हियर राइट नाउ.
यू कम हियर, खत्म चाचा खत्म करो गेम, आगे नहीं बढ़ पाएंगे तुम्हारे एंट्री एग्जिट के चक्कर में, चलो जाओ आप पीछे, शाकाल कहेंगे थैंक यू, अरे हो गया हो गई एंट्री। इसे कहते हैं पैशन फॉर द मेकर। भैया इन सर के लिए जोरदार तालियां, थैंक यू सो मच सर। वो बात जो मैं कहना चाह रहा था कि अमूमन जो है ये बात सच हो गई कि प्रोड्यूसर हमेशा लोगों को अंधेरे में रखता है, आपने मुझे अंधेरे में रखा था अब तक, लेकिन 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 अब जो है आपने संजय लीला बंसाली का स्टेटमेंट बना दिया है, कमाल है। लेकिन मेरी जिंदगी में ब्लैक क्यों था सर अब तक, लेकिन अब लग रहा है सावरिया होगा, घबराओ मत सर, बोल सकते हो आप कुछ, अब पूरी तरह उजाला हो गया है सबके लिए, है ना भाई। हमारे प्रोड्यूसर साहब जिगर शाह के लिए म्यूजिकल एंट्री होनी थी जो नहीं हुई, लेकिन कोई बात नहीं, द शो मस्ट गो ऑन। जोरदार तालियां सर, प्लीज टेक योर सीट, थैंक यू सो मच। दिखाई नहीं दे रहे कम वक्त मारे, दिखते तो मैं पैसा वापस देता हूँ उसे। भाई तुमने कैमरा तो नहीं खरीद लिया, तुम वो तो नहीं हो जो लास्ट टाइम मुझसे आकर के पैसे उधार ले गए थे। एनीवेज आई वेलकम यू ऑल, ये है ग्रैंड लॉन्च ऑफ सिनेस्टार क्रिकेट लीग के लिए जोरदार तालियां। इतने सारे लोगों को साथ देख करके बड़ी खुशी हो रही है भाई, दो ही समय इतनी भीड़ जुटती है, पहला कहां पर, पहला स्टेडियम में, वो भी क्रिकेट के मैदान में, छाछ लोगों की भीड़, और दूसरा जेसीब की खुदाई में, लोग रुक रुक के इंतजार कर रहे होते हैं, पूछ भी रहे होते हैं हेलो क्या हो रहा है भैया, खुदाई हो रही है, रोड भर रहा है, तो 5-7 साल से बन ही रहा है। मैं कह रहा हूं कि सर ये काम जो है ना खुदाई का, वो जिगर शाह साहब को दो, पैसा डाल डाल के रोड बना देंगे सर। मैं कोई मौका नहीं छोड़ने वाला आपको इंप्रेस करने का, क्योंकि पैसे तो यहीं से आने हैं। वैसे आज जो है बड़ी खूबसूरत शाम है, क्योंकि आज प्यासा है जी सर, जी सर चालू है माइक, चालू है भाई, जो माइक चालू जी चालू हो गया सर। इतना प्यार इतना बोल रहा है तो सुनने वाले तो कुछ चाहिए, मैं सोचता हूँ मैं सुनते ही ना इसको बोलने को। नहीं सर, सबसे पहले तो सर बहुत बहुत मुबारक हो सर। जी सर, सन्नी पाजी चुप थे अब गदर मचाएंगे जी, कॉन्ग्रेचुलेशन सर, आपकी भी फिल्म आने वाली सन्नी पाजी, भैया सन्नी पाजी को बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन। चुप फिल्म देखी कि नहीं देखी आप लोगों ने, नहीं देखी तो चुप क्यों हो, जाके देखो ना यार, और सर की फिल्म भी देख रही है गदर जी, गदर टू जी हाँ गदर टू। सर देखो सर मौका तो है, दस्तूर भी है, मैं जानता हूँ कि सिनेस्टार क्रिकेट लीग है सर, लेकिन वही मैं बोला आप फिल्म की बात ना करके क्रिकेट की बात करें सर। मुझे एक बात बताइए सर, देखिए सर एक सिंपल, ये क्रिकेट से ही गदर मचाएंगे, क्रिकेट से गदर मचाएंगे सर। एक दिन गदर फिल्म रिलीज हो और इंडिया पाकिस्तान का मैच हो तो आप किसको देखना ज्यादा पसंद करेंगे? गदर का नेक्स्ट शो देख लूंगा, पहले मैच देख लूंगा, गदर का नेक्स्ट शो देख लूंगा, पहले मैच देख। चलिए सर बहुत बहुत शुक्रिया सर। सर ये तमाम जितनी भी यंग हमारे एस्पायरिंग कह सकता हूँ क्रिकेट प्लेयर्स हैं, इनको आप क्या कहेंगे, क्या संदेश दें? मैं इन सबको बहुत बहुत मुबारकबाद दूंगा, और आई एम वेरी हैप्पी, जिगर बाबू से बात भी हो रही थी कि ये बहुत ही एक्साइटिंग कॉन्सेप्ट है, और मुझे नाम भी बहुत अच्छे लग रहे हैं टीम्स के, और तो मुझे पूरी उम्मीद है कि ये जो शुरू हुआ है कारवा, एक 2-3-4 साल में, हो सकता है इसी साल में ही कमाल कर जाए, लेकिन 2-3 साल में ये बहुत ज़्यादा आगे बढ़ जाएगा, ऐसा मेरी उम्मीद है मुझे। और उन सब शुभकामनाओं के साथ आपको बहुत बहुत धन्यवाद, आपने मुझे बुलाया यहाँ पे, और मैं इजाज़त लूँ जाने की। सर आप जाना चाहते हैं सर? हमारी एंट्री एग्जिट तो देख ही लिया आपने, कितना गदर मचा है आपके आने से, तो ऑल द बेस्ट टू यू, और जिगर बाबू आपको भी बहुत बहुत